नमस्कार दोस्तों, हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम आयुर्वेदिक क्लासिकल एवं पेटेंट दवाइयाँ जो कि प्रतिष्ठित आयुर्वेदिक कंपनियों द्वारा निर्मित हैं, उनकी विभिन्न दवाइयों के उपयोग एवं गुणधर्मों की जानकारी हम आपको देते हैं। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। नमस्कार दोस्तों, आज हम सितोपलादी चूर्ण के बारे में चर्चा कर रहे हैं। इस चूर्ण के सेवन से श्वास, खांसी, क्षय, हाथ और पैरों की जलन, अग्निमांद, जिह्वा की शून्यता, पसली का दर्द, अरुचि, ज्वर और ऊर्ध्वगत रक्तपित्त शांत हो जाता है। यह चूर्ण बढ़े हुए पित्त को शांत करता है, कफ को छांटता है, अन्न पर रुचि उत्पन्न करता है, अत्यधिक भूख लगाता है, जठर अग्नि को तेज करता है और पाचक रस को उत्तेजित कर भोजन पचाता है। पित्त वृद्धि के कारण कफ सूखकर छाती में बैठ जाता है, प्यास ज़्यादा लगती है, हाथ पांव और शरीर में जलन होती है, खाने की इच्छा नहीं होती, मुंह में खून गिरता है, साथ साथ थोड़ा थोड़ा बुखार रहने पर, यह विशेषकर रात में बढ़ता है। बुखार रहने के कारण शरीर निर्बल और दुर्बल तथा कुरूप हो जाता है, कांतिहीन हो जाता है, चेहरे की सुंदरता चली जाती है आदि बीमारियों में इस चूर्ण का उपयोग किया जाता है और इससे काफ़ी लाभ भी होता है। बच्चों के सूखा रोग में जब बच्चा कमज़ोर और निर्बल हो जाए, साथ साथ थोड़ा ज्वर भी बना रहे, श्वास या खांसी भी हो, तो इस चूर्ण के साथ प्रवाल भस्म और स्वर्णमालती बसंत की थोड़ी मात्रा मिलाकर प्रातः सायंकाल सेवन करने से अपूर्व लाभ होता है। बिगड़े हुए जुखाम में भी इस चूर्ण का उपयोग किया जाता है। अधिक सर्दी लगने, शीतल जल अथवा असमय में जल पीने से जुखाम हो गया हो, कभी कभी यह जुखाम रुक भी जाता है। इसका कारण यह है कि जुखाम होते ही यदि सर्दी रोकने के लिए शीघ्र ही उपाय किए जाए तो कफ सूख जाता है। परिणाम यह होता है कि सिर में दर्द, सूखी खांसी, देह में थकावट, आलस और देह में भारीपन मालूम होता हो, सिर भारी रहता हो, भूख नहीं रहती हो, थाली सामने रहते हुए भी भोजन की इच्छा नहीं होती हो आदि ऐसी बीमारियों के लिए ऐसी स्थिति में इस चूर्ण का शरबत बनफशा के साथ देने से बहुत लाभ होता है, क्योंकि यह रुके हुए दूषित कफ को पिघलाकर बाहर निकाल देता है और इससे होने वाले उपद्रव को भी दूर करता है। इस चूर्ण के मिश्रण में बंसलोचन, मिश्री, पीपल, छोटी इलायची, 2 चम्मच इस चूर्ण को लेने का जो मात्रा और अनुपात है, इसको सुबह शाम 2-2 चम्मच चूर्ण घी, शहद अथवा चाशनी के साथ दें, जिससे तुरंत लाभ मिलता है। इस चूर्ण को बनाने में बंसलोचन, मिश्री, पीपल, छोटी इलायची के बीज और दालचीनी इसमें प्रमुख रूप से मिलाए जाते हैं। सितोपलादी चूर्ण बैद्यनाथ, डाबर, झंडू आदि ब्रांडों में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।